सत श्री अकाल जी, मैं गुरिंदर सिंह कोटकपुरा अज फिर तुहानू एक उस शख्सियत नू मिलाउण लई सामने तुहाडे रूबरू कर रहे हैं जिहदा कला समाज सेवा दे खेत्र च नहीं वातावरण दे खेत्र च बड़ा वडमुला ते विलखण योगदान है। मेरी मुराद है जय प्रकाश जी, साडे कोटकपुरे दी एक मन्नी परमन्नी शख्सियत ने। आपां पहलां रस्मी तौर ते उहनां नू जी आइआं आखीए। जय प्रकाश जी, स्टूडियो च आउण ते तुहाडा धन्नवाद जी। आइआं पहला तो मैं देश विदेश दर्शकों का धन्यवाद करना चाहना तो गुरिंदर सिंह मेहंदी रत्ता जी, तुसी मैनू इत्थे आन का मौका दिता, थोड़ा भी धन्यवाद जी। आपां जय प्रकाश जी कल्ले अपने इंडिया च नहीं विदेश के लोग भी देख रहे हैं, अपने प्रोग्राम का आनंद मार रहे हैं तो रोजाना उन्होंने अक्सर भखदे मसलों बारे जां चलांत मामलों बारे इहो जी शख्सियत दे रूबरू किया जाता है। पहला अपना वातावरण की गल, पिछे जे अखबारों दीआं सुरखियां बनी तुहाडी एक खबर ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਟਕਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ, ਉਹ ਅੰਬ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਆੜੂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਬੀਜ ਨੇ, ਸੰਤਰੇ ਦੇ, ਕੀਨੂ ਦੇ, ਉਹ ਸਮਝਾਇਓ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰੂਟ ਜਾਂ ਸਬਜ਼ੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੀਜ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਚਰਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਸੀਵਰੇਜ ਜਾਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨਿਵਾਸੀ ਕਿ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੁਹਿੰਮ ਚੱਲੇ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੀਜ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਫਰੂਟ ਦਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਲਿਫਾਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਲਿਫਾਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਕਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਉੱਤੇ ਛੱਤ 'ਤੇ ਸੁਕਾ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ, ਜਦੋਂ ਸੁੱਕ ਜਾਣ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਲਿਫਾਫੇ 'ਚ ਰੱਖ ਦਿਉ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਟੂਰ 'ਤੇ ਜਾਓ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਈਡਾਂ 'ਤੇ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਸੁੱਟ ਦਿਉ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਵੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੀਜ ਫੁੱਟੂਗਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਮੁਹਿੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਸ ਸਾਲ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਵਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਮੈਂ 15 ਬੂਟੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੋਲ ਹੀ ਫੁੱਟੇ ਹੋਏ ਹਨ, ਅਤੇ ਇਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇਹ ਦਰੱਖਤ ਦਾ ਵੀ ਰੂਪ ਧਾਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰੂਟ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ, ਛਾਂ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਆ। ਇੱਕ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਤਰੀਕਾ ਜੀ। ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜੀ ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਮੁਕਤ ਕਰਨ ਦਾ ਬੀੜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। ਸ਼ੂਗਰ ਮੁਕਤ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨਿੰਮ ਪਿੱਪਲ ਬੋਰਡ ਲਗਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਨਿੰਮ ਅਤੇ ਪਿੱਪਲ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਬੋਰਡ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਕਾਫੀ ਜਗ੍ਹਾ ਘੇਰਦਾ, ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਇੰਟਰਸਟ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਪੌਦੇ ਲਾਉਣ ਦਾ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਵਾਤਾਵਰਣ ਵੀ ਗ੍ਰੀਨ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਫਾਇਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਾਮਨ ਦਾ ਸੁਝਾਅ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਵੀ ਸੜਕ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਮਨ ਦੇ ਦਰਖਤ ਲਾਓ। ਜੇ ਆਪਣੇ 10,000 ਜਾਮਨ ਦੇ ਦਰਖਤ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਲ ਵੀ ਮਿਲਦਾ, ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਵੀ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਕਮ ਸੋਰਸ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਬਲਕਿ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਸੜਕਾਂ ਵੀ ਬਣਨਗੀਆਂ, ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਚੱਲੂਗਾ, ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਟੈਂਪੂ ਵਗੈਰਾ ਟਰੱਕ ਵਗੈਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਆਮਦਨ ਹੋਊਗੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜਾਮਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਮਨ ਖਾਣ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੂਗਰ ਖਤਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਾਮਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਸ ਜਿੱਥੇ ਹੋਊਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੇ ਜਾਮਨ ਲੱਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਪੀਊਗਾ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅਸਰਦਾਰ ਹੋਊਗਾ। ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਕੋਈ ਨਲਕਾ ਜਾਂ ਨਲਕਾ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਮੱਛੀ ਮੋਟਰ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ, ਆਪਾਂ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਦਾ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਸਰ? ਅਸਰ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਜਾਮਨ ਦੇ ਦਰਖਤ ਲਾ ਚੁੱਕੇ ਆਪਾਂ? ਆਪਣੇ ਨਈ ਸੋਚ ਨਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੱਲੋਂ 250 ਜਾਮਨ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਹਨ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ 10-10, 12-12 ਫੁੱਟ 'ਤੇ ਜਾਂ ਕੋਈ 8 ਫੁੱਟ 'ਤੇ ਅੱਜ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਰਹੇ, ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਜਿਹੜੇ ਖੜੇ ਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਵੇਂ ਫੁਰਨਾ ਫੁਰਿਆ ਜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਜੁੜੇ? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਆਇਆ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਉੱਥੇ ਡੇਲੀ ਭਿਖਾਰੀ ਆਉਂਦੇ ਆ, 1 ਰੁਪਿਆ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕੋਈ 2 ਰੁਪਏ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਸੰਡੇ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਲਕ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਲੈ ਜੀ ਫਲਾਣਾ ਲੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਵੀ 20 ਰੁਪਏ ਮਹੀਨਾ ਆਪਾਂ ਜੇ ਰੱਖੀਏ ਤਾਂ 20-20 ਰੁਪਏ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਲੱਖ ਆਬਾਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਫੰਡ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਦਰਖਤ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਆ, ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਸਿਰਫ 20 ਰੁਪਏ ਦੇ ਨਾਲ। 20 ਰੁਪਏ ਦੀ ਮੈਂ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜਨ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 21,000 ਰੁਪਏ ਮੈਂਬਰਸ਼ਿਪ ਮੰਗੀ। 21,000 ਰੁਪਏ ਅਫੋਰਡ ਕਰਨੀ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦੇ ਲਈ ਸੌਖੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਂ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ 2100 ਰੁਪਇਆ। 2100 ਰੁਪਏ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣਾ ਸੌਖਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਔਖਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ 20 ਰੁਪਏ ਨਾਲ ਤਾਂ ਜੋੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਵੀ ਲੋਕ ਜੁੜ ਜਾਣ, ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਫੰਡ ਆਵੇ,
फंड भी जरूरी है किसी संस्था को, तो किसी संस्था को तन वाली भी सेवा चाहिए आ। कई बंदे यहोजे है जो पैसे नहीं दे सकते लेकिन तनों सेवा कर सकते। इस तरीके मैं लोगों को जोड़िया, चंगे चंगे मेरे शहर के बंदे जो है जिम्मे मेला राम आड़ती है, दीदार सिंह मॉडर्न ज्वैलर है, विश्वा करियाने वाले है, क्रॉप कैमिकल वाले है, बहुत ही अच्छे परसन शहर के मेरे नाल जुड़े है जिन्होंने मैं वधिया सहयोग दिता, कोई किन्ना कोई किन्ना भी बहुत अच्छा सहयोग दिता जिदे करके असी शहर के काफ़ी अच्छे काम किए। तुहाडा वातावरण दे नाल काफ़ी लगाव है। हाँ जी हाँ जी। तुसी की चाहते हो बई लोग भी वातावरण जुड़न, नवी आने वाली पीढ़ी भी जुड़े, नौजवानों भी मोटीवेट किया जाए? हाँ जी हाँ जी, क्योंकि देखो ये अजकल जो घर है उन्होंने पार्क वास्ते जगह नहीं हैगी। मैं चाहना है कि भी जोड़े भी है अपने सरकारी अदारे है जिते वेस्टेज जगह हैगी स्कूल है उन्होंने पार्क बना के तुम वह आनंद उठा सको। वो तो है, बाकी एक एक चीज़ मैं कहना जयप्रकाश जी, अपने देश विदेश के दर्शक स्रोते पता नहीं मेरे नाल सहमत ना हो, एक अखबार ने हरियावल लहर चलाती, एक कोई सियासी आगू है शख्सियत है उन्हें नन्नी छां लहर चलाती, बहुत सारिया चलिया कामयाब होंगे दिसिया नहीं, पता नहीं बूटे गए किधर। ज़्यादातर जिहड़े हैगे लोग सावन दे विच एक मुहिम शुरू कर लेंगे भी असी बूटे लाने हैं, बूटे चार लगते या फोटो खिचा के चले जाते, उदू बाद पिछे किसी को कह देंगे तू बूटे ला दी, एक अद्धे दिन पानी मसा लगता जी, वो तो चार दिन लगता जी, उस तो बाद कोई केयर नहीं होंगी। असी ये कहने भी बूटे चाहे दो ला लो एक ला लो, हर बंदा एक भी बूटा लावे तो अपने शहर जो एक लख आबादी है तो किन्ने बूटे ला सकते हैं। तो अनु मैं देखा जयप्रकाश जी जिमें तुसी निठ के काम कर रहे हो ना, रीझ नाल नीझ नाल डेडिकेशन नाल, इस तरह एक फरीदकोट दीआं दो संस्थावां ने सीर ते बीड़ वो इस तरह करते हैं। हाँ जी, वो बहुत अच्छा काम करी जाते हैं, वो ज़्यादातर उन्होंने सरकारी मुलाजम को 3 बजे तो बाद उन्होंने टाइम मिल जाता, टीचर वगैरह होंगे ज़्यादातर। ये वातावरण तो इलावा ठीक है, तुम वातावरण प्रति मोटिवेट कर रहे हो तो जिम्मेवारी भी बनती है, इसके अलावा कोई तुम संस्था का भी गठन किया? हाँ जी, नई सोच नई जिंदगी, नई सोच का मतलब असं नवी चीज़ लैके आए थे इस करके नाम नई सोच रखे। थोड़ी संस्था की कुछ कर रही है? साड़ी संस्था ने बहुत कुछ किया जी, नवी दाना मंडी दे विच एक गोल चौंक हैगा जिहड़ा तुसी जे पुराना किसी ने वेख्या होवे वह अज वेखूगा ए लगता वो चंडीगढ़ च आ गया होवे, पूरा ग्रीन है उत्थे फुल वगैरह भी उगते हैं। उस तो इलावा साड़ी रामबाग रोड तैयार हुई है, उत्थे लोगों को काफ़ी दिक्कत आती सी, कई बार अर्थी डिगन का भी डर रहिंदा सीगा, चिक्कड़ भी हुंदा सीगा, जिहदे करके काफ़ी लोगों को परेशानी हुंदी। अज जे लोग आते वह कहें असी चंडीगढ़ च आ गए हैं। इस तो अलावा असी फरीदकोट रोड से डिवाइडर से एक टैंपरेरी तौर पर असी कुछ बूटे लाए थे, असी एक्सपैरीमेंट कर रहे थे भी उत्थे कि बूटे अगर फ्यूचर च लाइए, वो पुल बन गया तो पुल बनन करके असी थोड़ा डिले करता भी हुण जो पुल चालू हो जूगा नैक्सट ईयर असी उस हिसाब नाल उत्थे भी प्लानिंग करांगे। इस तो अलावा असी एक साल बच्चों नूं फ्री पढ़ाया सीगा भी, एक असी टीचर रखिया सी पेड़, वो शाम नूं इवनिंग टाइम 2 घंटे सारे बच्चों नूं ट्यूशन फ्री दिंदा सी, चाहे कोई भी होवे सरकारी बच्चा होवे उन्हूं ट्यूशन फ्री हुंदी सीगी। एक साल असी वह भी मुहिम चालू कीती सीगी। अगां फ्यूचर च की है तुहाडे उद्देश? फ्यूचर दे विच जी हुण असी नवीं प्लैनिंग सोच रहे हैं भी शहर दे विच एक रामबन रोड हैगी है सिखां वाले रोड ते, उहदे अंदर एक तकरीबन 1000 फुट सड़क हैगी है, वह तैयार करन दा साडा है प्लैनिंग। और इस तो अलावा असी एक नवीं चीज़ लैके आ रहे हैं, सरकार ने टॉयलेट काफ़ी बनाए हैं, एक असी नई सोच नई जिंदगी वालों भी एक यहोजा टॉयलेट तैयार करांगे, तुहानू एयरपोर्ट दिल्ली एयरपोर्ट वर्गा बाथरूम मिलेगा जिहड़ा कि 9 to 6 ओपन रहेगा, जिथे थोड़ा 24 घंटे दे विच जिहड़े 9 to 6 जिहड़ी असी सर्विस देवांगे उस टाइम साडा एक मुलाजम भी होगा, थोड़ा नीट एंड क्लीन मिलेगा और सेंसर लगे होणगे, किसी भी लेडीज़ ने या किसी ने या कोई बच्चे ने जाना होवे उन्हें ऐ नहीं होगा भी स्मैल आऊगी। इस तो अलावा कोई मान लो कोई स्टूडेंट वगैरह भी आ जाते हैं या मान लो कोई धरना लगता है कोई यहोजा कोई प्रोग्राम भी होंगे जिथे पब्लिक काफ़ी आ जाती है तो नहाने लिए असी बाथरूम भी तैयार करके देवे। अपनी ना जी पिछली गल से ना तुम क्या भी बीज तो गिटक, हाँ जी, उन्होंने बारे वो कि हुंगारा मिले थोड़ा वो काफ़ी सहयोग मिले जी, अपने जोड़े है लाजपत पार्क हैगा उत्थे काफ़ी लोगों ने मैनूं गिटकां दित्तियां जी, असी एक टीम जिहड़ी हैगी आ फरीदकोट रोड के जिहड़े बाईपास हैगा उत्थे असी इह बीज खिलार के आए हैं। ये ना बहुत वधिया है, वैसे दर्शकों के ज्ञान च वाधा करन लई ये गल्लां जरूरी ने कि जयप्रकाश जी की सोच नहीं है, देखो किड्डी डूंगी सोच है तो किड्डी अगलेरी सोच है, वै जिहड़ियां गिटकां ते बीज वो सीवरेज बंद करन दा सबब बनदे ने जां पानी निकासी वाले प्रबंधां च अड़का पाउंदे ने,
जेकर उन्हां दा सदउपयोग किया जाए सदवरतों की जाए तो वह बीज साढ़े नाले फल देंगे नाले फुल देंगे नाले छां देंगे नाले लकड़ी काम आऊगी बहुत वधिया। तुहाडी जिहड़ी नई सोच नई जिंदगी है तुसीं दस्सिया संस्था तुहाडी ये संस्था होर फ्यूचर की कुछ करना चाहती है जिवें लाइटां वाले चौंक असीं बस स्टॉप तैयार करना चाहते हैं सवेरे 4 बजे के करीब चंडीगढ़ ज़्यादातर स्टूडेंट काफ़ी जाते हैं या जॉब वाले बंदे जाते हैं या इंटरव्यू वाले बंदे जाते हैं जो लेडीज़ वगैरह उत्थे खड़ी होंदी उह सेफ नहीं महसूस करती है रात को क्योंकि वापसी ज़्यादातर रात को होंदी है तो सवेरे जाना होंदा है और जो बारिश वगैरह आ जाती उदो भी प्रॉब्लम नहीं असं चाहते भी कि यहोजा बस स्टैंड असी स्टॉपेज तैयार करिए शैड पा के जिथे लाइटा लगिया होन टाइलां लगिया होन सफाई होवे नीट एंड क्लीन और सामने उन्होंने एक नाके भी लगे होंगे ताकि उन्होंने भी पता लग जाए भी उत्थे एक लेडीज़ खड़ी है या कोई भी खड़ा है सेफ है तो उन्होंने भी ए लगे भी मैं भी सेफ है कुछ तो अलावा अभी कोटकपुरा रेलवे स्टेशन असी सुंदर बनाने की योजना भी बना रहे हैं जो जयप्रकाश जी लोगों की सोच बदलन की लड़ है कोई लेडी है कोई समा सी पिंड की भैन सारे पिंड की सांझी इज्जत पिंड की धी सारे पिंड की सांझी धी अज गुआंढन के नाते बने लचर गाने नोट वार वार सिटी जाते हैं ये मर गई जमीर अणख ते गैरत दियां गल्लां ने उहदे लई की लोगों की सोच बदलने लिए भी तुसीं कुछ कर रहे हो समय समय से असी कोई यहोजे प्रोजेक्ट तैयार करांगे जिहदे विच असी कोई नाटक वगैरह या लोगों लीफलेट राही असी उन्हां दी जिहड़ी हैगी है सोच बदलांगे अगर हुण अपने नगर कौंसल दियां आ रही ने चोणां ते नगर कौंसल की बड़ी वड्डी जिम्मेवारी हुंदी है शहर नूं सुंदर बनाउण लई शहर दियां शहर वासियां नूं आउंदियां मुश्किलां समस्यावां परेशानियां दूर करन लई ते जां पाणी निकासी दे प्रबंध सीवरेज सुचारू ढंग नाल चलाउण दे पाणी सप्लाई दे स्ट्रीट लाइटां दे उह बहुत मंदहाली च अपना शहर इस वेले। हाँ जी उहदे वास्ते मैं एक गल समूह शहर निवासियों नूं देशवासियों नूं विदेशों दे विच वी एक गल कहनी चाहुंदा कि रामबाग जो रोड तैयार होने वाली सी उस तो पहला कई लीडर ने झूठ मारे भी असी रोड तैयार करांगे जदों कि वह रेलवे की जगह सी उत्थे एक टैल भी नहीं लग सकती सी नगर कौंसल की क्योंकि रेलवे की जगह पर नगर कौंसल कदे भी टैल नहीं लगा सकती उन्होंने झूठ पखंड दे विच सारी उम्र गवाती मेरी तकरीबन उम्र 35 साल है 35 साल तो मैनू सुनदे नूं हो गए मैं एक पढ़िया लिखिया बंदा सीगा मैं मन दे विच धार लिया सीगा मैं एक उत्थे फिरोजपुर दे विच कल्ला गया सी DRM कोले DRM दफ्तर दे विच उत्थे स्टैप बाय स्टैप जिहड़े अफसर हैगे आ भी छोटा अफसर फिर उस तो वड्डा अफसर उस तो वड्डा अफसर इस तरह करते करते मैं एक अफसर नूं मिलिया उहनां नूं मैं कन्विंस करन दी कोशिश कीती पहलां मैं मूंह जबानी गल्लां कीती उन्होंने कहा कल नूं आयो अगले दिन मैं की कीता जी मैं उत्थे एक लैटर हैड तैयार किया आपदी नई सोच नई जिंदगी दा उत्थे आपदे हथ नाल एप्लीकेशन लिखी एप्लीकेशन लिख के तो उन्होंने सामने मैं पेश करता मैं कहा मेरे रिटन दे विच है तो उन्होंने मैनू अप्रूवल देती जी जिहदी वजह नाल इह रामबाग रोड तैयार हुई है। मैं कहना चाहना भी जदों भी तुसीं किसी उम्मीदवार नूं चुनो चाहे वह MC होवे MLA होवे MP होवे कोई भी होवे उम्मीदवार वो घट्टो घट्ट इन्ना पढ़िया लिखा हो भी वह घट्टो घट्ट चिट्ठी लिखना जानता हो ताकि तुहाडी जिहड़ी समस्या है जिवें कोई गली टुट्टी है या किते गली नहीं बनी है जिवें अपने रेलवे स्टेशन मालगोदाम रोड पर जिहड़े हैगे वो गली नहीं बनी पानी का निकास नहीं है कई गलियां इहो जिहियां जिहड़ी डिसकनैक्ट हुई पई है बारिश आ जाती है जिवें बिजली घर के बैक साइड वो जिहड़ा एरिया डैड हो जाता उन्होंने दुआरे ने रोड तो आना पैंदा है इस तरह के काफ़ी एरिया सीवरेज की समस्या जदों तक तुसीं लिख के प्रशासन को नहीं देंदे तुसीं उन्हां नूं सुचेत नहीं कर सकते तुहाडे कोल मूँह जबानी गल्लां का कोई अर्थ नहीं है जे तुसीं लिख के दोगे तुसीं कह सकते असीं फलानी तरीक नूं लिख के दिता सीगा असीं फलानी तरीक नूं लिख के दिता सीगा घट्टो घट्ट बंदा इहोजा पढ़िया लिखा तुसीं चुनो जिहड़ी तुहाडी समस्या लिख के भेज सके और जिहड़ी प्रशासन वल्लों भी कोई चीज़ आवे तां उहनां नूं पढ़ के सुना सके जे हुण जिवें COVID-19 दे तहत नवें नवें रूल आए गए तो MC नूं चाहीदा सी उह दसी जावे हुण किट्टां आईआं जिवें राशन दी किट्टां एक घर दे विच 5-5 किट्टां चली गईआं ये MC दी जिम्मेवारी सी भी किवें उह सर्टिफिकेट लेके गया कहते मेरे हस्बैंड आणगे मैं तो साइन करूंगी उन्होंने कहा भी जय आया तू साइन कर दी भी इहो जे MC का भी कोई फायदा नहीं
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਸਨ ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਦੀ ਉੱਗੀ ਵਾਤਾਵਰਨ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਅਨਪੜ੍ਹ ਅਣਜਾਣ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਸਿਆਸੀ ਆਕਾ ਦਾ ਕੋਈ ਚਮਚਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਵਾਰਨਾ। 73 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਏ ਨੂੰ, ਅਗਾਂਹ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਚੋਣਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਸੂਝਵਾਨ ਇਮਾਨਦਾਰ ਮਿਹਨਤੀ ਅਤੇ ਲਗਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰੋ। ਜੈਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਆਏ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸਮੂਹ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਹਾਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਦਰਸ਼ਕੋ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਾ? ਤੁਸੀਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਵਜੋਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਸੁਝਾਅ ਦੇਣਾ, ਸਾਡੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣੀਆਂ ਨੇ। ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵਿਸ਼ੇ ਨਾਲ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।